ये दोस्तों हमारे पास एम्पलीफायर और दोस्तों इससे बजता है बूफर या स्पीकर। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इससे बूफर या स्पीकर नहीं बजाएंगे। आज की इस वीडियो में हम बजाने वाले हैं गाड़ी के हॉर्न को। आज हम इसको बजा करके देखेंगे कि इससे कैसा आवाज आता है, बूफर की तरह आवाज आएगा या फिर गाड़ी के हॉर्न की तरह आवाज आएगा। तो चलिएगा इस फटाफट से इसका कनेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसको से कैसा आवाज आता है। तो इसमें हमने वायर को कनेक्शन कर दिया है, तो अब हम एम्पलीफायर में भी कनेक्शन कर देते हैं। ये हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब इसको हम टेस्टिंग करते हैं। ये तो टट्टी है।